एक बिल्ली थी जिसके बच्चे कई दिनों से भूखे थे। वीडियो देखने से पहले तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो की ओर लाइक कर दें। तभी बिल्ली ने अपने बच्चों के लिए भीख मांगना शुरू कर दिया। कभी देर तक रोड पे थी, लेकिन कोई 1 रुपया भी नहीं दिया। बिल्ली निराश होकर एक होटल की तरफ जाने लगी। तभी एक होटल में घुस गई, लेकिन उसके पास पैसे नहीं थी। बिल्ली के मुख में लार आ गया। तभी चुराने के बारे में सोचने लगी। आखिर में चुरा ही लिया। तभी मालिक आ जाता है और बिल्ली को मार देता है। बेचारी बोली, जमीन पे गिर जाती है, लेकिन पूरी हिम्मत लगा के अपने बच्चों के पास ले जाती है। बच्चे माँ को देखकर ए खुश आई हो डिंटू जाते को हैं सपोर्ट और करिए माँ आप अपने लोग। बच्चे को पेट भर खाना